Assalamu alaikum respected teachers. Today video is about soft and hard sound of C. दोनों आवाज़ों में क्या फ़र्क है और इसके लिए हम कौन से रूल इस्तेमाल करते हैं, और साथ ही हम जानेंगे कि कौन सी एक्टिविटीज़ इस्तेमाल करके आप अपने लेसन को इंटरेस्टिंग बना सकते हैं प्राइमरी लेवल पर। सॉफ्ट साउंड ऑफ C इज़, ये साउंड हम तब इस्तेमाल करते हैं जब C के बाद E, I या Y इस्तेमाल होता है। हार्ड साउंड ऑफ C इज़ ख, और ये साउंड हम तब इस्तेमाल करते हैं जब C के बाद A, O या U इस्तेमाल होता है। अब कुछ वर्ड्स दिए हैं, इनकी प्रैक्टिस करते हैं। फैंस, फैंस, कैट, कैन, डाइस, कैप, काउ, साइकिल, क्यूट, केक, माइस, कोट। स्टूडेंट्स को प्रैक्टिस कराने के बाद आप कुछ एक्टिविटीज़ इस्तेमाल कर सकते हैं जिससे लेसन इंटरेस्टिंग हो सकता है। ग्रेड 1 और 2 के लिए आप थम्स अप, थम डाउन के लिए एक्टिविटी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप उनको सॉफ्ट और हार्ड साउंड का फ़र्क बता के उनसे प्रैक्टिस करवाएं और उसके बाद उनसे कहें कि जब आप सॉफ्ट साउंड को सुने तो थम्स अप कर दें और जब आप हार्ड साउंड को सुने तो थम्स डाउन कर दें। ग्रेड 3 और 4 के लिए आप उनकी बुक्स से उनको रीड आउट करवा सकते हैं या फिर वाइट बोर्ड पे लिखकर, और फिर आप कहें कि सॉफ्ट साउंड को सर्कल करें और हार्ड साउंड को टिक लगाएं। ग्रेड 5 के साथ आप एक गेम खेल सकते हैं क्योंकि बच्चे ज़रा समझदार होते हैं, और एक बास्केट बना लें, उसमें कुछ चिट्स बना लें जिसमें सॉफ्ट एंड हार्ड साउंड्स के वर्ड्स लिखे होंगे, और 1 बाय 1 आप हर बच्चे को कहें कि वो अपनी पेपर उठाए और अपना वर्ड रीड आउट करे, और फिर बाकी बच्चे और आप ये नोट करें कि बच्चे ने सही साउंड अदा की है या नहीं, और इस तरह सबकी प्रैक्टिस हो जाएगी। आई होप कि आपको ये एक्टिविटीज़ अच्छी लगी हों। वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।